हाय गाइस, कैसे हो? आए हो? आप काफी अच्छे हो गए थे। आज हम भाई होंडा एक्टिवा 6G बिल्कुल न्यू मॉडल है और चली भी ज्यादा नहीं है। आपको किलोमीटर मैं दिखाता हूँ कितने किलोमीटर चली हुई है। पास लेके आओ। ये देखो गाइस, देखो गाड़ी कितने किलोमीटर चली है। 2780 किलोमीटर चली है मात्र। इस गाड़ी में दिक्कत क्या आ रही है, जो इस गाड़ी की प्रॉब्लम है, इस गाड़ी में क्या है, पीछे से साउंड आ रहा है। जब गड्ढे में जाती है तो गड्ढे में आवाज काफी गट की आवाज आ रही है और बबलिंग की प्रॉब्लम है इसमें। तो मैंने इसे अगले व्हील पिछले व्हील के पहले नट चेक कर लेते हैं। नट चेक करने के बाद फिर सोवर नट चेक करते हैं, फिर देखते हैं अंदर और क्या दिक्कत निकलती है। तो पहले अगले पहिए का नट और सोवर नट चेक करेंगे। तो हम पाना ले लेते हैं 19 का। 19 पाना ले लेते हैं पहले। और फिर सबसे पहले अगर बबलिंग आए तो हवा चेक कर लेते हैं। हवा फिलहाल ठीक है इस गाड़ी की, टायर में हवा ठीक है और पंचर वगैरह भी कुछ नहीं है। तो इसके नट चेक कर लेते हैं। फुल टाइट है। पिछले को चेक कर लेंगे पिछले व्हील के नट कैसे हैं। तो ये देखो गाइस, ये दिखाओ पास। इसका नट, तो ये नट भी बिल्कुल सही है। बाकी चारों बोल्ट ये भी ठीक है और प्ले भी नहीं है इसमें, हवा भी ठीक है इसमें टायर में। अब क्या चेक करना है, हमें डिग्गी खोल के इसके जो इंजन के जो सस्पेंशन है तो वो चेक कर लेंगे। एक बार नीचे वाला सोकर का जो पीछे का जो सोकर का जो बोल्ट होता है वो चेक कर लेते हैं। 12 नंबर का होता है। इधर लेके आओ। देखो गाइस, ये रहा। इसे दिखाओ। ये रहा बोल्ट। फुल टाइट है गाइस ये भी। बाकी और कोई दिक्कत भी नहीं है। हवा भी ठीक है टायरों में। तो इसको अब क्या करते हैं, अब इसकी डिग्गी खोल लेते हैं। डिग्गी खोल के इंजन के बोल्ट वगैरह चेक कर लेते हैं, कहीं वो तो लूज नहीं है अंदर। बाहर से कोई आवाज नहीं और जो आवाज होगी अंदर से होगी। तो खोलना स्टार्ट कर लेते हैं। तो उसकी जल्दी से डिग्गी खोल के तो गए चारों बोल्ट खोल लिए हमने। 10 नंबर के दो बोल्ट होते हैं, दो 12 नंबर के वाले। डिग्गी उठा लेते हैं इसकी। तो गाइस यहाँ चेक करते हैं, कोई दिक्कत तो नहीं है। ऊपर का सोकर बोल्ट चेक करते हैं। यहाँ लेके आओ। तो गाइस यहाँ का बोल्ट भी ठीक है। सोकर बोल्ट भी लग रहे हैं यहाँ पे। ये पूरा दिखाई दे रहा है यहाँ पे। गाइस ये देखो दिक्कत क्या निकली है इसमें। ये कुछ बाहर नजर आ रहा है ये वाला बोल्ट। आपको दिख रहा होगा, अंदर से भी दिखाता हूँ। ये जो हमारे इंजन को अटैच करता है बॉडी से, ये देखो, ये हमने हटा दिया। तो मैं बहुत बहुत बड़ी दिक्कत है। ये दिख रहा होगा आपको, बोल्ट पूरा बाहर आ रहा है। ऐसा बोल्ट इस साइड भी है, इस साइड लगा हुआ है, दिख रहा होगा। इसका नट है लेकिन इसका नट निकल चुका है, दिख रहा होगा आपको। ये देखो, ये लगा है और ये इतना बाहर आ चुका है। मेरे ख्याल से ये भी बाहर लग के आवाज कर रहा है और इसकी वजह से गाड़ी बबलिंग हो रही है। तो उस साइड को चेक करते हैं क्या पोजीशन है। इस साइड लेके आओ। इस साइड भी चेक करते हैं बोल्ट कैसा है, क्या पोजीशन है बोल्ट की। गैस वाले बोल्ट चेक कर लेते हैं। ये देखो, ये भी लूज पड़ा है। ये बोल्ट लूज पड़ा है। ये देखो ऐसी लूज है, ये लूज पड़ा है ये बोल्ट। तो गैस ये कंपनी की बहुत बड़ी दिक्कत है, जो कंपनी ने मैन क्रॉसिंग डिफॉल्ट छोड़ रखा है। क्योंकि ये गाड़ी ज़्यादा पुरानी नहीं है, 2700 किलोमीटर चली हुई है और इसकी जो इंजन इंजन जो बॉडी के नट के लिए बोल्ट लगाया जाता है वो लूज छोड़ रखा है। एक आध तो नट भी गिर गया है। नट जो उसका उसका होता है, तो 17 नंबर का नट होता है, वो गिर चुका है। आपको दोबारा से दिखा देता हूँ मैं। पास ले जाओ। जो गाइस, जो ऐसा ये बोल्ट है, ये अपनी जगह पे ठीक लगा हुआ है, लेकिन ये भी लूज है, इसको भी टाइट करना है। इसके पीछे नट लगा के देते हैं कंपनी। देखो ये रहा, ये आपको दिख रहा होगा ये वाला। और यहाँ का नट गिरा हुआ है, ये देखो। ये जो जगह यहाँ का नट गिरा हुआ है और ये बोल्ट बाहर आ चुका है। कितना, करीब आधे इंच बाहर आ चुका है और ये कभी भी निकल सकता था और दुर्घटना के चांस बन सकते थे, एक्सीडेंट होने के चांस बन सकते थे। तो सब क्या करेंगे, जो हमारी दिक्कत है फिलहाल ये सामने आई है, तो इसको हम सॉर्ट आउट करेंगे।
सॉर्ट आउट करने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, इसके लिए इसमें हमें नट लगाना पड़ेगा। नट लगाने के बाद इसको फुल टाइट करके फिर गाड़ी चला के चेक करेंगे, दिक्कत सॉर्ट आउट हुई कि नहीं हुई। तो उसका नट लगा लेते हैं। तो गाइस ये रहा 17 नंबर का नट। तो ये हम लगाएंगे इसके अंदर। अब लगाते कैसे ये मैं आपको बताऊंगा, और आप भी देख लें कैसा लगता है ये। लेगा वो पास, पहले गाइस इसको अंदर ठोक लेंगे। अंदर दिखाओ, अंदर रहा है। तो गाइस यहाँ से तो पूरा हम सटा लेंगे। पूरा सट गया, अब बोल्ट बाहर आ जाएगा इसका। दिख रहा होगा गैस आपको, ये देखो ये बाहर आ चुका है। ये रहा। अब इसको हम ये नट लगाएंगे। 17 नंबर का नट है ये, नया नट है। तो इसको लगा लेते हैं। देखो गैस लग चुका है इसमें। इसमें लगाएंगे 14 के नंबर की चाबी। तो बाहर से टाइट करेंगे इसको। अब इसको चाबी लगा लिया, हम बाहर से टाइट करेंगे। तो गाइस ये टाइट हो चुका है, दिखाता हूँ आपको कितना टाइट होता है। दिखाओ तो अंदर से दोबारा। तो गाइस टाइट होने के बाद ये बाहर आता है, इतनी चूड़ी बाहर आ जाती है। अब इधर का देखो, ये लूज है, इसको हमें टाइट करना है। कल को ये भी ऐसा हो जाएगा, ये देखो ये ऐसे ही घूम रहा है। तो इसको भी फुल टाइट करेंगे। उस साइड जाके मैं टाइट करता हूँ। तो गाइस ये फुल टाइट हो गया। तो गाइस ये बोल्ट होते हैं, ये ऊपर ये इंजन को ऊपर से रोकते हैं, इंजन इसमें टाइट होते हैं इन बोल्ट में। और जो इस साइड वाला है, बाकी पीछे सॉकर का बोल्ट होता है इसका। तो जो हमारी दिक्कत थी मुझे फिलहाल यही लग रही है सामने को, कि हमारे सामने बिल्कुल बोल्ट निकला हुआ बाहर आया है। तो आपकी गाड़ी में कभी ऐसी दिक्कत आया तो ये जरूर चेक कराए। पहले हवा चेक करेंगे, हवा चेक करने में अगले पिछले पहिए के व्हील के नट चेक कराए, शोकर के नट चेक कराए, उसके बाद ये इंजन के बोल्ट जरूर चेक कराए। इससे क्या होगा, आपकी दिक्कत जल्दी सॉर्ट आउट हो जाएगी। क्योंकि मेन जो पॉइंट होता है यही होते हैं, बबलिंग मारने का और साउंड करने के। अब इसको हम पैक कर देंगे, पैक करने में फिर चला के देखते हैं हमारी दिक्कत सॉर्ट आउट की नहीं हुई। तो हम पैक कर लेते हैं जल्दी से। तो गाइस इसके डिब्बे की पूरी फिट कर दिया। अब इसके नट बोल्ट चारों जो खोले थे हमने लगा लेते हैं। दो आगे 10 नंबर के, पीछे 12 नंबर के, बराबर फिटिंग करके इसकी टेस्ट ले लेते हैं। तो बोल्ट अपनी जगह पे लगा लेंगे। तो गैस जल्दी से टाइट कर लेते हैं इसको। टाइट करने के बाद फटाफट टेस्ट लेके दिक्कत देखते हैं हमारे सॉर्ट आउट होगी नहीं हुई। तो गैस हमारी डिग्गी की पूरी फिटिंग हो गई है। तो इसको हम लगा लेते हैं सीट और इसको चेक करते हैं ट्रैक्टर लेके। तो इसको चला के फिर देखते हैं। तो गैस इसकी मैं ट्रैक्टर लेने जा रहा हूँ। ट्रैक्टर लेके फिर चेक करके आपको बताता हूँ दिक्कत हमारी सॉर्ट आउट होगी नहीं। तो इसकी राइड ले लेते हैं अच्छे से।
तो गाइस जो दिक्कत थी बिल्कुल सॉर्ट आउट हो चुकी है, बिल्कुल भी साउंड नहीं है, ना ही बबलिंग कर रही है गाड़ी। तो हमारी दिक्कत थी जो सॉर्ट आउट हो चुकी है। अगर आपको भी ऐसी आपकी गाड़ी में होंडा एक्टिवा 6G न्यू मॉडल में ऐसी दिक्कत आती है तो ये चीज़ चेक करा के अपनी दिक्कत सॉल्यूशन कर सकते हैं, दिक्कत का सॉल्यूशन हो सकता है। और आपको वीडियो अच्छी लगे तो लाइक शेयर कमेंट नाम ले, चैनल को सब्सक्राइब करें। चैनल का नाम पता है आपको, अर्जुन बाइक है। थैंक यू सो मच।